કેશોદ મહિલા ભારતીય સેનામાં પતિના અવસાન બાદ તેની જ જગ્યાએ દેશ સેવાની સાથે પોતાના પતિનું સ્વપ્ન પૂરું કર્યું છે કહેવાય છે કે મન હોય તો માળવી જવાય અને સાહસ વિના સિદ્ધિ નથી આ કહેવતોને ચરિતાર્થ કરી છે કેશોદ તાલુકાની કોમલ મક્કાએ જેણે પોતાના પતિના અવસાન બાદ તેની જ જગ્યાએ દેશની સેવા સાથે પોતાના પતિનું સ્વપ્ન પૂરું કર્યું છે આવો જાણીએ શું છે સમગ્ર હકીકત સ્ટોરી રિપોર્ટ બાય કેમેરામેન રાવલિયા મધુ સાથે यादव मेरा नाम मक्का महेश भाई मैं करेनी गांव से हूँ और डिस्ट्रिक्ट जूनागढ़ मैं आर्मी ज्वाइन किया क्योंकि मेरे हस्बैंड पहले से ही आर्मी में थे और उनको देख देख के मैं यहाँ पहुंची हूँ कि आगे मतलब उसके मन में देश भावना थी देश के लिए प्रेम था अपनी जॉब के लिए वो बहुत ही मतलब उसको बहुत प्यार करते थे वो तो मैं चाहती हूँ कि वो जो जॉब अपना आधी छोड़ के उसको जाना पड़ा तो उसकी आगे का जो सफर है वो मैं चाहती हूँ कि मैं पूरा करूँ और उनका आगे का जो भी सपना है अपने बेटे के लिए कि उसको अच्छा पढ़ा लिखा के बड़ा कोई आदमी बनाओ तो उसलिए मैंने यही जॉब चुना कि मैं इसी में ही रह के अपने हस्बैंड और अपने बच्चे का दोनों का भविष्य आगे अच्छा करूं। मेरे हस्बैंड का डेट 9 अक्टूबर 2021 में आसाम खात में हुआ जिसका मतलब एक्सीडेंट हो गया ड्यूटी के दौरान उसके बाद मेरी जिंदगी में बहुत कठिनाई आई पहली ससुराल में मतलब इतना सपोर्ट नहीं मिला जितना मुझे मिलना चाहिए और उसके बाद ये जॉब करना सारा मतलब मेरे लिए डिफिकल्ट था मेन बात की ट्रेनिंग जो मतलब इस जॉब का मेन पार्ट्स है जो ट्रेनिंग एक ऐसा है कि अगर वो आपने पार कर लिया तो समझो कि सब कर लिया तो मेरे लिए ट्रेनिंग सबसे बड़ा हार्ड पार्ट था इसमें और अभी मैं ट्रेनिंग करके आ चुकी हूँ मेरा ग्यारह महीने का ट्रेनिंग था जो मैंने राजस्थान हलवर में कंप्लीट किया है और अभी मैं लखनऊ में अपनी पोस्टिंग पे पहुँच गई हूँ और अभी फिलहाल मैं अपने घर आई हूँ छुट्टी के लिए आर्मी इसलिए चूज किया कि पहले से ही मेरे हस्बैंड थे इसमें तो उनको मैंने देखा है कि अपने देश के लिए वो बहुत मतलब सोचते थे उसके लिए देश के लिए प्रेम भावना थी कि देश को मतलब कुछ भी करके अपने देश के लिए कहीं भी अगर काम आ सकते हो तो वो मौका हमें घुमाना नहीं चाहिए तो मतलब उनको देख के मुझे लगा कि अगर मुझे ये मौका मिल रहा है कि एस एस बी पैरामिलिट्री में अगर मुझे मौका दे रहे हैं तो मैं इस मौके में फायदा उठा के मैं जाना चाहती हूँ अपने हस्बैंड की जगह पे क्योंकि वो अपना जॉब आधा छोड़ के मतलब जाना पड़ा उनको तो उनका आगे का जो भी सफर था वो मैं चाहती हूँ कि मैं पूरा करूँ और अपने पांच साल के बेटे को भी मैं अपना उसका भविष्य अच्छा हो जाए तो उसी मैंने इसी में ही चुना दूसरी महिलाओं के लिए मेरा संदेश यही है कि कुछ भी हो जाए किसी भी परिस्थिति में भी अगर हमारा मतलब हस्बैंड नहीं है तो हमें हारना नहीं चाहिए बल्कि कुछ ना कुछ करना ही चाहिए जो हम कर सकते हैं चाहे फिर आप जॉब करो या कोई काम करो ऐसा नहीं है कि फोर्स में ही जाना ही आपका बड़ा है आप कुछ भी कर सकते हो पर मेन बात कि आप अपने पैरों पे खड़े रहो ना कि किसी के सहारे और ना अपने आप को दोस्त समझ के कि, कि ये क्या हो गया कैसे हो गया ये मत सोचो बल्कि ये सोचो कि आगे का जीवन आपको कैसे बिताना है और अपने बच्चे के बारे में सोचो बाकी दुनिया के बारे में कुछ मत सोचो जो भी होगा ठीक ही होगा आगे जो भी कौ सेवा दान एज श्रेष्ठ दान तारीख ओगतरीस दस बेहजार धनतेरस आसो वत थी होली फागड़ सुद पूनम सुधी बीमार अपंग अबोला जीवो ने सवार शीरो

મણિલાલ પાંજીભાઈ અમૃતિયા કિરીટસિંહ ખુમાલસિંહ જાડેજા કલ્યાણજીભાઈ ગાજપરિયા જીવદયા ગ્રુપ પિયા માંડવી હરીસિંહ ભીખુભા જાડેજા પોપટલાલ મગનલાલ કુરિયા વિક્રમસિંહ જીભુભા રાઠોડ ગૌ સેવા એ એજ શ્રેષ્ઠ દાન